सो गाइस आज की इस वीडियो में आपको कुछ ऐसे एडिटिंग साउंड देने वाला हूं जिससे कि यूज करके आप अपने वीडियो को काफी हद तक इंगेजिंग बनाओगे, काफी हद तक प्रोफेशनल बनाओगे। जैसे कि कभी कभी क्या होता है कि मान लो कि मेरा एक लेयर से दूसरा लेयर में मेरा वीडियो जाता है, तो वैसे करके स्क्रॉल होता है और एक घुस करके साउंड आता है। तो ये जो साउंड होता है वो मैंने कहां से डाउनलोड किया है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, मैं कुछ यहाँ पर टेक्स्ट लगाता हूँ तो वो टेक्स्ट पर क्लिक करके आवाज आता है, या फिर मैं कुछ टाइपिंग वगैरह का आवाज डाल देता हूँ, जैसे बहुत सारा टेक्स्ट लिखना हो तो टाइपिंग वगैरह का आवाज डाल देता हूँ। तो ये सब आवाज जो है कैसे डाल सकते हो, ये सब जो है साउंड इफेक्ट आप कैसे डाल सकते हो, तो इस वीडियो में आपको 20 से 25 साउंड इफेक्ट मैं देने वाला हूँ। कहीं और से आपको डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। सिंपली आप जो है इस वीडियो को डाउनलोड करके आप सिंपली से उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। कैसे डाउनलोड करना है ये तो मैं नहीं बता सकता, अगर ये जानना है तो इंस्टाग्राम में मेरे को मैसेज करना, मैं वहां पर बता दूंगा कि कैसे आप डाउनलोड कर सकते हो। बाकी मैं यहाँ पर ये बता देता हूँ कि आप जो है बहुत सारा यहाँ पर मैं साउंड दे देता हूँ, 20 से 25 ऐसे ऐसे साउंड दे देता हूँ जिसको कि आप अपने यूट्यूब वीडियो में यूज कर सकते हो, एडिटिंग के टाइम में यूज कर सकते हो। और उससे जो है आपके वीडियो काफी हद तक इंगेजिंग बन जाएगा, आपका वीडियो जो है काफी हद तक प्रोफेशनल बन जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो स्टार्ट करते हैं, और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, और वीडियो पसंद आती है, साउंड इफेक्ट पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। Game over. A few moments later.